रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। दोस्तों लाइटां जियां लगी हुई हैं और सफेद आ रही हैं। वन मैं लाइटां चेक करके दस आ खराब नहीं ना बहाल करना। दोस्तों हुण जोड़ लगदा पिया। आ लाइटां जड़ियां न बहाल करनियां सारियां जोड़ ला के ते अग्गे टेप लाउणी उत्ते। आ जिहड़ा होल्डर आ इस होल्डर उत्ते आ लगे दा आ कुन्ना जिहा प्लास्टिक दा कवर इसदा। मैं हुण टेप ला लवां दोस्तों इसनूं दे दिता बिजली इसनूं दे मिल गई है। हुण जिहड़ा ऑन हो गया। हुण नवें वाली साइड ते मैं जांदा सी तो आ साडा बल गया। शबीर बंद करी। आ भी साडी बल गई लाइट परां ही बलदी पई है। तेरा विक्स में फोटोग्राफी तो वालों में फेसबुक। दोस्तों आ भी साडा बल गया। हुण असीं आता इस दिन ढक्कन जिहा दिंदे आ। ला दिता उत्ते। दोस्तों बिजली मैं ठीक करन आया सी। आ बल्ब नाल बलदे पे इस मकान ते। बंद कर दियो। अच्छा दोस्तों हाँ शबीर आ रहा। कैसे बल्ब लाउणा आ भी बालना इसदा भी कोई इत्थे बटन च रौला उत्ते बिजली नहीं जा रही। इस च बल्ब लग गया। आ ऑन हो गया। इस ते अग्गां असीं नहा लानी है पाके जी। आ ढक्कन जी इसदा हुण इक रह गया बालन वाला। इस दिन बल्ब चेक करता बल्ब तो नहीं फ्यूज। दोस्तों एक लाइट बली इत्थे इसनूं असीं खोलते हैं चेक करते हैं इस लाइट में। दोस्तों दो आ बल्ब लग गए। आ भी नहीं बल्ब पे इन्होंने भी चेक करना इन्हों के बल्ब फ्यूज हो गए। दोस्तों खोले ये बल्ब फ्यूज है। कोई एक बार रहा। दोस्तों इत्थे बिजली नहीं उत्तां जा रही बल्ब वाली साइड पर। असीं हुण इत्थे ढूंढते हैं बाकी मसला बन गया। आ कीड़ियां जड़ियां भी राजी हैं। अब मैं ला दिता ऑन हो गया। सारे ऑन हो गए। दोस्तों आ साडा जो बटन है जिन्हें कुछ सन मिलिया बल्ब साढ़े जो ठीक न ये बल्ब ये साढ़े बल गंद होए। जी हाँ थले तारा विद्युत जी तारा च सारी बिजली सी कि साइड से शुरू होए चेक करना। आस्ता आस्ता बटन तक पहुँचे बटन खोलिया बटन च प्रॉब्लम निकली बटन हम सेट किया तो हर चीज़ ओके साड़ी हो गई है। और दूसरे जोड़े हैं न
ਆ ਲੈ ਆ ਬਲਬ ਸਾਡੇ ਫਿਊਜ਼ ਇਹ ਬਲਬ ਜਿਹੜੇ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਨੇ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਬਲਬ ਮੈਂ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਆਨ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਰੇ ਆਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਸਿਰਫ ਹੁਣ ਟਾਈਮ ਪਾਸ ਵਾਲੀ ਹੋਣੀ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡਾ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਦੁਕਾਨ ਕੋਈ ਮੈਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਿਖਾ ਦੇਵਾਂ ਇੱਥੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੋਰ ਸ਼ੋਰ ਹੈ ਮੋਰ ਪਿੰਦੇ ਹਨ ਬਖਤਾਂ 'ਚ ਬੁਖਤਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੈਂ ਘਰ ਜਾਵਾਂਗਾ ਜਿਹੜਾ ਮੋਰ ਪਾਰ ਖਲਾਰ ਕੇ ਖਲਾਵਾ ਜੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਹੁਣ ਘਰ ਜਾਵਾਂਗਾ ਕੋਈ ਰਸਤੇ ਦੀ ਬਣਾਵਾਂਗਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕੰਮ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਚਲੋ ਜੀ ਜਾਂ टाइम पास कर लिए टुट लीए फिर हम घर इस तो बाद घर चले जाना जी आगे जड़ियां इस तो बाद कोई खास वीडियो नहीं बस जी टाइम पास वाली है जे तुम देखना चाहते तो देख लिया नहीं तो बंद करनी है तो बंद कर दिया इस तो बाद जो साढ़े काम ने बिजली तो खत्म हो गया बिजली के बारे अगे इस तो बाद कोई चीज़ नहीं पहले तो देखे थे दो आने एक और तो हम बताने डीप रे मोर है दोस्तों और नहीं मेरे के अंडे टूट गए जी दोस्तों अंडा पिएगा किधर मोड़ दे दोस्तों मोड़ दे अंडे ने इस तरह होंगे ना मोरनी ने अंडे दिखते हुए ना बच्चे कड्डे दे मोरनी है जिस अंडे दिखते हैं लाइटां सारियां वेखो ऑन हो गई ना ਹੁਣ शाम का टाइम हो गया तकरीबन शाम गरूब होने वाली गया ते हुण मैं अपने घर जा रहा सा रस्ते दे कोई सीन है ना जी घर जाता मैं अपने रस्ते दे सीन कोई दिखा देवां जी बनाने या मैं अपने घर जा रहा घर तो थोड़े फासले का है वहाँ से थोड़े सब είναι καλά που δικό εδώ Κώστας είναι Γεια σας παιδιά Θετικό είναι όπως πληροφορούμαστε ότι η Canada, μια αεροπορική εταιρεία ακόμα ανακοίνωσε ότι από τις 25 Ιουνίου θα πραγματοποιεί πτήσεις προς τη χώρα μας. Μάλιστα. Και ο Πρωθυπουργός μίλησε σήμερα με τον Πάπα Φραγκίσκο στο τηλέφωνο, τον οποίο επίσης είχαν σύμφωνες να ανοίξουν οι μετακινήσεις στη χώρα μας. Ακριβώς έτσι, όταν το επιτρέψουν οι συνθήκες που τον κάλεσε στην Αθήνα, συζήτησαν προφανώς για την πανδημία του κορονοϊού, αλλά και για το μεταναστευτικό και για τα ασυνόδευτα ανήλικα. Ο Πάπας Φραγκίσκος, που θυμόμαστε, εξέφρασε. Θέλεις και τη γυναίκα σου Βάζω στο YouTube εδώ ό,τι κάνω δουλειά και τι φτιαβάζω. Μπράβο, ωραία Ό,τι φτιάχνω το βάζω στο YouTube. Να βλέπουν παιδιά να μετά μαθαίνουν δουλειά. Και μιλώντας για τον τουρισμό, κυρίες και κύριοι, μία από τις μεγάλες αγορές για την Ελλάδα είναι βεβαίως η Γερμανία. Έντονη άσπρο πύργος. Κέντρο. Τι είπε πριν από λίγο ο Κώστας Σημειονίδης, ο συνάδελφος από την Deutsche Welle, στη ΣΥΑ Κοσιόνη, σε σχέση με όσα αποφασίζονται στη Γερμανία για τον τουρισμό. Έντονη στη Τριβάνη. Κυρίες και κύριοι, δεν υπάρχει συμφωνία με την Ελλάδα στην παρούσα φάση και Το θυμάσαι μετά από χρόνια και θα λες να ρε από εκεί Ναι, ναι. Εγώ αυτό κάνω, θα τα πείσω πάντα. Ναι. Ίσα
ίσα μας πήγε ο χρόνος για να Ναι. Η Lufthansa όμως ξεκινάει πτήσεις προς τη χώρα μας. Αυτές δεν θα βγουν τουρίστες. ਇੱਥੇ ਜੀ ਸਾਡੀ ਮਸਜਿਦ ਆ ਤੇ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ ਕਬਰਸਤਾਨ ਹੈ ਆ ਕਬਰਸਤਾਨ ਹੈ ਆ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜਾ ਚੌਕ ਜਿਹਾ ਆ ਸੰਗੇ ਮਾਰ ਦੀ ਫੈਕਟਰੀ ਹੈ ਘਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਆ ਹੁਣ ਪੈਟਰੋਲ ਪੰਪ ਆ ਗਿਆ Η είσοδος στη Γερμανία αφορά δηλαδή αυτό και τους ταξιδιώτες της Lufthansa που έρχονται από την Ελλάδα. Η είσοδος στη Γερμανία επιτρέπεται μόνο να συντρέχουν σοβαροί λόγοι και σε καμία περίπτωση για τουρισμό. Που θα καταλήξετε να το βοηθήσετε. Ναι. Στο νου σου. Ναι. Μήπως Αυτά λοιπόν συμβαίνουν στη Γερμανία. Μας τα μεταφέρει ο Κώστας Σημειονίδης της Deutsche Welle. Πάμε να ακούσουμε και τι συμβαίνει στην Βρετανία. Ο Θανάσης Γκαπός, ο ανταποκριτής μας στον ਦੋਸਤੋਂ ਘਰ ਦੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਲਾ ਸੀ ਜੀ ਸਮਝੋ ਪਹੁੰਚ ਆਇਆ ਸੀ ਦੋਸਤੋ ਘਰ ਪਹੁੰਚਾ ਆ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਗੇਟ ਆ ਇੱਥੋਂ ਅੰਦਰ ਹੋਣਾ ਇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰੀ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਆ ਗੇਟ ਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਤੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਫੈਕਟਰੀ ਏਰੀਆ ਆ Επισημαίνει ότι αυτή τη στιγμή κάποιος δεν μπορεί να ταξιδέψει από τη Βρετανία και είπε ότι όποιος θελήσει να κλείσει διακοπές για το ਘਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚ ਆਇਆ ਸੀ γνωρίζοντας ότι παίρνει ένα ρίσκο, είναι σαν να αποτολμά ο υπουργός, ο κ. Σάπς, να αποτολμά μια πρόκληση για το πώς θα κινηθεί ο ιός. ਦੋਸਤੋਂ ਆਖਰੀ ਵਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਿਖਾਈ ਦਈਏ ਸਾਡਾ ਜੀ ਇਫਤਾਰੀ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਆਇਆ ਸੀ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾਓ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਵੇਖੋ ਹੁਣ ਕੀ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਗਰੰਟੀ ਹੈ ਇਹ ਖਾ ਲਓ ਨਾ ਸ਼ਾਮਾਂ ਵੇਲੇ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਸ ਲੱਗੇ ਦੀ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਜ਼ਾ ਲੱਗੋ ਸੁਬਹ ਤੰਗ ਕਰੇ ਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਹੋਵੇ ਦੀ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕਬਜ਼ ਹੋਵੇ ਦੀ ਨਾ ਬਿਮਾਰੀ ਰੋਜ਼ੇ ਤੋਂ ਬਣੇ ਦੀ ਐਸੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਮਖਸੂਸ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਟਾਈਮ ਚਾਹੀਦਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੱਸਣੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਕੀ ਇਹਦੇ ਪਏ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕੋਈ 23-24 ਇਹਦੇ 'ਚ ਪਈਆਂ ਲੇਕਿਨ ਐ ਸਾਰੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਚਨ ਵਿੱਚ ਪਈਆਂ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਚਲੋ ਸਹੀ ਹੁਣ